Disclaimer. This channel does not promote any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only. तो ये जो होम थिएटर का वीडियो अभी मैं दिखाने वाला हूँ आप लोगों को, तो इसको मतलब ये रेडी हो चुका है। ये लास्ट फुटेज फास्ट में जोड़ूंगा इसलिए बना रहा हूँ। तो पूरा वीडियो लगभग बहुत 20-25 मिनट का हो चुका है। तो किसी को अगर सीखना नहीं है, नॉर्मली देखना है काम, तो उसको मैं बता देता हूँ कि इसके अंदर मैंने क्या क्या किया। जस्ट मैंने चेक किया, ये आईसी का रिक्वायरमेंट चेक किया था, जो आईसी के साथ इसका सबवूफर कनेक्टेड था, क्योंकि ये नहीं बज रहा था। ठीक है, तो ये सबवूफर का जो इसमें लगा हुआ था वो मैंने चेक किया, TDA 2030A का पिन आउट उसमें सही था। उसके बाद ये इसका जो डुअल ओपम है, ये भी एक ओपम है और ये भी एक ओपम है, तो ये हमने बदल दिया। ठीक है, क्योंकि इसका रिक्वायरमेंट पूरा था लेकिन तभी थोड़ा सा गर्म हो रहा था, बस इतना ही, और कुछ नहीं किया। लेकिन हमने इसमें बहुत बकबक किए हैं, तो ये शायद सबको अच्छा नहीं लगेगा। तो आप लोग ये आईसी और ये जो बदलने वाला चीज है यही बदल के देख सकते हैं, बाकी इसमें और कुछ नहीं होता है। लेकिन अगर पढ़ना चाहते हैं तो पूरा वीडियो देख सकते हैं। थैंक यू। नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल क्रिएटिव हार्डवेयर एंड साइंटिस्ट। और आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लैरियन का 4.0 होम थिएटर है, और अभी मैं मेरे फ़ोन के साथ ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट करके रखा हूँ, और अभी इसको चलाऊंगा तो आपको दिखेगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। और इस टाइप के मॉडल में खास करके ऐसे ही प्रॉब्लम होते हैं, और इसको ठीक करने का तरीका और क्यों होता है, कैसे होता है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो देख लीजिए, मैं यहाँ पे आउटपुट का एक छोटा सा स्पीकर लगा के रखा हूँ ऑलरेडी। तो फिलहाल मैं यहाँ पे कुछ सॉन्ग्स वगैरह चालू करता हूँ। तो देखिए, मैं यहाँ पे ब्लूटूथ तो कनेक्ट करके रखा हूँ, तो मैं इसको चलाता हूँ। तो खाली इसी से साउंड आ रहा है, तो इसको जब खोल दूंगा, अब मैं इसको चालू करूंगा तो साउंड नहीं आ रहा है। लेकिन मैं इसको लगा के दोबारा दिखा रहा हूँ। ठीक है, मतलब सभी आउटपुट ओके हैं, लेकिन इसका स्पीकर जो है सबवूफर, इससे साउंड नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब हो सकता है ये खराब है, नहीं तो इसका जो एम्पलीफिकेशन सर्किट है वो भी खराब हो सकता है। तो चलिए इसके बारे में बातचीत करते हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे जो बोर्ड है ये इसका एम्पलीफिकेशन सर्किट है। टोटली इसमें 4 लगा हुआ है ओपैम, TDA 2030A करके है, और ये सिंगल ओपैम है। और यहाँ पे और डुअल ओपैम 2 लगा हुआ है, जो कि है LM, इसमें LM तो नहीं दिख रहा है, खाली MC दिख रहा है, 4558, ये भी वही है। तो ये दोनों एम्पलीफाई करने के लिए, मतलब इसको नॉन इन्वर्टिंग इनपुट मिलता है और उससे वो आउटपुट करता है, जैसे ओपैम का काम होता है। और यहाँ पे रेक्टिफिकेशन सर्किट है। तो ये सब तो इसमें प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये अगर प्रॉब्लम होता है इसमें तो इसका ये नहीं बचता आउटपुट, और ट्रांसफार्मर भी ठीक है। तो पहले हम सबवूफर जो है यहाँ पे देख सकते हैं आप, देखिए रेड एंड ब्लैक इसमें लगा हुआ है 2 वायर, इसको हम चेक कर लेंगे। ठीक है, तो देखिए मल्टीमीटर में मैंने यहाँ पे बाजार मोड सेट कर लिया, और अभी यहाँ पे हम चेक करेंगे मल्टीमीटर में से इसमें 8.7 ohms आ रहा है, देख सकते 7.6 आ रहा है, 7.5। तो अप्रॉक्स ये 8 ohms का स्पीकर है सबवूफर जो है, और वो तो हमारा बिल्कुल सही है, और वो हमारा यहाँ पे लग रहा है। तो अब हम इसको ट्रेस करेंगे, क्योंकि यही हमारा नहीं बज रहा है। तो स्पीकर हमारा ठीक ठाक है। आप थोड़ा सा सप्लाई, पावर सप्लाई से भी देख सकते हैं। तो आपको एम्पेयर को बिल्कुल 200-300 मिली एम्पेयर में रखना है। 200-300 मिली, नॉट एम्पेयर। 200-300 एम्पेयर नहीं होते हैं पावर सप्लाई में। तो पावर सप्लाई में कैसे करना है आपको मैं बता रहा हूँ। देखिए, पहले वोल्टेज को तो आपको कम करना है। ये लोकल पावर सप्लाई है एकदम। मैं इसको 1 वोल्ट कर दूंगा अप्रॉक्स। देखिए 0.8 कर दिए, और एम्पेयर इसमें फुल था, तो पहले इसको डाउन कर देंगे। डाउन करने के बाद थोड़ा सा इसको ऐसे उठाएंगे, ठीक है, ताकि इसमें कोई गड़बड़ ना हो जाए। और अभी क्या करना है आपको,
इसको ऐसे खोलना है। एम्पेयर अगर आप इसमें ज़्यादा किए तो इसका कॉइल जो है कट सकता है, लेकिन नहीं कटेगा, बहुत मोटा कॉइल होता है इसके अंदर। तो अब इसमें नेगेटिव को मैंने लगा दिए और पॉजिटिव दे के इसको देखेंगे, इसमें आवाज़ करेगा, देख रहे। तो आप ज़्यादा वोल्टेज मत दीजिएगा और एम्पेयर भी मिली एम्पेयर में रहना चाहिए। ओके, तो अब हम इसको ट्रेस करना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे इसका जो TDA 2030A लगा हुआ है, ये तो लगा हुआ है इस पे, यहाँ पे जो है ये इसके साथ लगा हुआ है। कुछ जगह पे डुअल होता है, उसके बारे में हम लेट बात करेंगे, पहले देख लेते हैं इसको। तो देखिए इस साइड से 1 नंबर पिन काउंट करेंगे तो इसमें 5 पिन होता है। देखिए ये लेफ्ट साइड से काउंट करेंगे तो 1 2 3 4 5, ठीक है। तो देखिए मैं इसको चेक करूंगा। अभी 1 नंबर और 2 नंबर पिन इसका इनपुट है, ओके। और 3 नंबर पिन देखिए 1 2 3 नंबर पिन जो है इसका माइनस लाइन है, मतलब नेगेटिव वोल्टेज। और 4 नंबर पिन इसका आउटपुट है और 5 नंबर पिन इसका VS लाइन है, मतलब प्लस वोल्ट। तो देखिए 1 2 3 नंबर ग्राउंड है और 4 नंबर इसका VS लाइन है। तो देखते हैं इसमें, देखिए 37 वोल्ट मल्टीमीटर में 37 वोल्ट अभी आ रहा है। तो यहाँ पे भी वैसे ही होगा। तो ये है और ये है, देखिए 37.77, मतलब इसमें वोल्टेज आ रहे हैं। और ये अभी नॉर्मली ओवरहीट नहीं होना चाहिए, ऐसे हाथ लगा के देखना होगा आपको यहाँ पे। तो मैं इसे टच करके रखा हूँ, लेकिन अगर डायरेक्टली हाथ लगा रहे तो मुश्किल है, क्योंकि कभी कभी बहुत ज़्यादा हीट होता है। तो बी केयरफुल और बिना कोई नॉलेज के इसमें हाथ मत लगाइएगा। तो देखिए यहाँ पे हमारा VCC अवेलेबल है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसका जो डुअल पंप लगा हुआ है उसके बारे में थोड़ा सा बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा ये जो TDA 2030A लगा हुआ है इसके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए ये एक सिंगल एम्प्लीफिकेशन सर्किट है TDA का। तो देखिए 1 नंबर पिन में नॉन इन्वर्टिंग इनपुट इसमें जा रहा है और उसके साथ कुछ सर्किट्स वगैरह है। तो यहाँ पे खराब होने के चांसेस, यहाँ पे देखिए 22 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर है, ये खराब हो सकता है। और ये 2.2 ये भी खराब हो सकता है। और यहाँ पे 0.01 ये PF है। और यहाँ पे एक बल्क स्टोरेज कैपेसिटर है, इसके लिए पीक कैपेसिटर जो VS लाइन के साथ, मतलब 5 नंबर पिन के साथ कनेक्टेड है। और ये 3 नंबर पिन देखिए सीधा ग्राउंड हुआ है, ठीक है, इस तरीके से। और 4 नंबर पिन से इसका आउटपुट होता है। 4 नंबर पिन के साथ यहाँ पे आउटपुट हुआ है और आउटपुट में देखिए इसमें कैपेसिटर लगा हुआ है, लेकिन इतना वैल्यू का नहीं लगाते सर्किट में। कुछ लोग तो 470 माइक्रोफैराड लगा देते हैं, 470, ठीक है। और यहाँ पे लगा देते हैं 4 ओम से लेके 8 ओम्स तक, ठीक है। और यहाँ पे खराब होने के चांसेस जो है आपका, ये PF भी अगर खराब हो जाएंगे तो इसमें थोड़ा सा नॉइज़ वगैरह, हमिंग वगैरह आ सकता है, बस उतना ही। लेकिन यहाँ पे आपका इनपुट में अगर कुछ खराब होगा तो तभी साउंड नहीं आएंगे, लेकिन इतना जल्दी खराब नहीं होता है। अगर आपके पास पुराना आया है कुछ तो तभी इसको चेक कीजिएगा, नहीं तो खाली इस IC को आप ध्यान दीजिएगा, इस IC को चेक कीजिएगा। इसका जो है ये पहला नंबर है VS लाइन, मतलब ये पॉजिटिव वोल्टेज 37 वोल्टेज होता है, कभी कभी इससे थोड़ा सा कम भी हो सकता है। और ये ग्राउंड और ये दोनों का पिन आपने चेक कर लिया, ठीक ठाक है, गर्म नहीं हो रहा है। और हाँ, और एक चीज़ आपको देखना है कि इसका 1 नंबर पिन और 2 नंबर पिन, 1 नंबर पिन में इसका नॉन इन्वर्टिंग इनपुट है, मतलब जो साउंड है वही जाएंगे इसमें। और ये है इन्वर्टेड इनपुट 2 नंबर पिन में। 2 नंबर पिन में इन्वर्टेड इनपुट कहाँ से आ रहा है ना, आपका ये जो आउटपुट हुआ था, ये आउटपुट के साथ ही इसका एक सर्किट बना हुआ है और 3 नंबर पिन के साथ, ठीक है। 3 नंबर पिन तो ग्राउंड है, लेकिन इसके साथ देखिए एक डायोड लगा हुआ है 4001 1N4001, उसके साथ 100K का एक रजिस्टर है। उसके बाद यहाँ पे एक डिवाइडर बन रहा है, लेकिन वो डिवाइडर तभी बनेगा जब ये चालू होगा, ठीक है। लेकिन ये डिवाइडर के फॉर्मूला के बारे में हम बाद में बातचीत करेंगे, लेकिन ये डिवाइडर कैसे बन रहा है वो भी हम दिखाएंगे। लेकिन यहाँ पे एक डिवाइडर जरूर है, देख सकते हैं। तो यहाँ पे इस पॉइंट पे जो जितना भी वोल्टेज होगा आपका, इस पॉइंट पे यहाँ पे एक 100K का है और यहाँ पे भी एक 100K का है, तो देख सकते हैं। तो इस पॉइंट पे अलग वैल्यू बनना चाहिए, ठीक है। तो इस पॉइंट पे तो उसमें
जितना वोल्टेज आपका इनपुट मिलेंगे, मतलब साउंड का उसके साथ वोल्टेज भी रहेंगे। लेकिन देखिए यहाँ पे भी एक आपका डिवाइडर बन रहा है। कैसे बन रहा है ना, पहले डिवाइडर जो है VS लाइन, अब इसका 37 वोल्ट था, 37 वोल्ट था, तो मैं इसको नोट कर लेता हूँ। तो 37 वोल्ट जो है यहाँ से हमारे ये रजिस्टर में जा रहा था, उसके बाद इस रजिस्टर में आएंगे। तो पहले तो ये तो यहाँ पे कैपेसिटर लगा हुआ है, तो यहाँ पे कुछ नहीं आएंगे, ठीक है। लेकिन AC पल्स होगा तभी आ सकता है, लेकिन यहाँ पे तो प्योर DC है। तो यहाँ पे हमारा डिवाइडर का कैसे बनेगा, तो हम इस रजिस्टर को भूल जाएंगे। पहले हम ये और ये रजिस्टर को चेक करेंगे। तो दोनों ही 100K का है, तो फॉर्मूला के हिसाब से क्या होगा, 100K है, तो इसका फॉर्मूला जो है R2 मतलब V आउट का, V आउट इक्वल टू R2 डिवाइडेड बाई R1 प्लस R2 इक्वल टू क्या हो रहा है, 100K है, उसके बाद 200K है, उसके बाद यहाँ पे इनटू होगा V इन, ठीक है। तो V इन हमारा क्या है यहाँ पे 37 वोल्ट, ठीक है। तो देखिए फॉर्मूला के हिसाब से हमारा जो है 18.5 वोल्टेज उसमें मिलना चाहिए, ठीक है। इस पॉइंट में 18.5 मिलेंगे, ठीक है। और एक चीज देखिए, ये रजिस्टर तब इस टाइम क्या करेंगे, करंट लिमिटिंग का काम करेंगे 100K जो है। लेकिन इसमें भी थोड़ा सा कम वोल्टेज आएंगे, लगभग 16-17 वोल्टेज इसमें अवेलेबल होगा। मतलब यहाँ पे अगर 37 वोल्ट है तो यहाँ पे 20 वोल्ट कभी नहीं होना चाहिए। अगर हो रहा है तो प्रॉब्लम है, IC में भी प्रॉब्लम हो सकता है, नहीं तो दूसरी जगह पे प्रॉब्लम है, ठीक है। तो पहला ये हमारे इसका प्रॉब्लम निकल चुका है। 1 नंबर पिन में आपका कितना होना चाहिए, मैक्स टू मैक्स आपका 20 होना चाहिए। अगर 40 भी होगा तो 20 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से आपको चेक करना जरूरी है। अब देखिए यहाँ पे 3 नंबर पिन पे ग्राउंड है, ठीक है। 3 नंबर पिन पे ग्राउंड है, और ये ग्राउंड के साथ यहाँ पे 2 नंबर पिन में जो इनपुट आ रहा है, ठीक है, वही इनपुट देखिए एक रजिस्टर है जो कि आपका 4.7K का है, और एक कैपेसिटर है 2.2 माइक्रोफैराड का, ठीक है। और यहाँ पे ये ग्राउंडिंग हो रहा है। तो और इस जगह पे फिर देखिए 2 नंबर पिन से ही सीधा एक रजिस्टर 100K का और एक कनेक्टेड हुआ है, और एक डायोड कनेक्टेड हुआ है 3 नंबर पिन के साथ। तो यहाँ पे तो एनोड है, तो एनोड के साइड से तो कभी इधर नहीं आएंगे, ठीक है। तो कभी तो इधर नहीं आएंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर यहाँ से कुछ नेगेटिव पल्सेस आएंगे तो वो यहाँ से ये ग्राउंड हो सकता है, ये डायोड के थ्रू नेगेटिव पल्सेस अगर यहाँ से कुछ आएंगे तो यहाँ से ग्राउंड हो सकता है, ओके। और क्या है ना, यहाँ से भी अगर कुछ पल्सेस अगर आएंगे फ्रीक्वेंसी वगैरह, तो वो भी यहाँ से सीधा ग्राउंड होगा। लेकिन ये भी लगा है, तो इसका सर्किट का रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो थोड़ा सा और जानते हैं, बहुत कुछ जानना है, लेकिन थोड़ा सा कितना शॉर्टकट करूंगा, मतलब ये अभी मुश्किल है थोड़ा सा, लेकिन तब भी शॉर्टकट करने की कोशिश कर रहे। तो अब हम 1 नंबर पिन का जो फॉर्मूला निकाले हैं उसको थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। तो देखिए 1 नंबर पिन पे आपको बताया कि 18.5 वोल्ट आएंगे 1 नंबर पिन पे, लेकिन इसका 3 नंबर पिन क्या था ना, ग्राउंड था। तो देखिए ये 3 नंबर पिन है, ये ग्राउंड है। तो हर किसी का ये ग्राउंड देखिए सब सेम है, कॉमन है, नहीं दिख रहा है थोड़ा सा लाइट की वजह से। तो देखिए सबका ये कॉमन है। तो हम इसका इसी पिन का 1 नंबर पिन चेक करते हैं। तो मल्टीमीटर में कितना आ रहा है, 19 वोल्ट, 18.98, मतलब थोड़ा सा हाई लग रहा है, लेकिन इसमें 20 वोल्ट नहीं होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि 30 वोल्ट भी नहीं होना चाहिए, मतलब 37 भी नहीं होना चाहिए। अगर 37 उसका इनपुट में है VCC, तो देखिए VCC कितना है, VCC इसका 5 नंबर पिन पे है। देखिए 1 सेकंड, 38 वोल्ट है, 38.13। तो 38.13 है, और इसका 1 नंबर पिन में आपको बताया डिवाइडर के हिसाब से जितना वोल्टेज आना चाहिए उतना ही आ रहा है। तो इसका मतलब ये IC हमारा खराब नहीं हुआ। अगर खराब हो जाता, रजिस्टर भी खराब हो जाता, इसका सर्किट भी खराब हो जाता, तो ये वोल्टेज हमें नहीं मिलता। तो चलिए हम क्या करेंगे ना, इसका दूसरा जो इनपुट है उसे हम चेक करेंगे। दूसरा इनपुट क्या है ना, डुअल ओप एम्प, ठीक है, LM4558, ठीक है। तो उसे हम देखेंगे, चेक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे
ये है ग्राउंड, 4 नंबर पिन है इसका, जैसे बायोस का आईसी वैसे। और यहाँ पे 8 नंबर पिन इसका वीसीसी, जैसे डेस्कटॉप का बायोस हमारा देखते हैं वैसे ही लगभग लग रहा है, लेकिन ऐसा नहीं कि इसका इंटरनल स्ट्रक्चर अलग है। इसमें डुअल ओपैम है, 2 ओपैम है, तो 2 ओपैम है इसमें। तो इसका इनपुट देखिए, ये इन 1 और ये इन 1, ये प्लस माइनस है, ये माइनस ये प्लस, ठीक है। और इसका आउटपुट 1 नंबर पिन है, मतलब एक ओपैम का आउटपुट 1 नंबर पिन से आ रहा है और दूसरा ओपैम का आउटपुट 7 नंबर पिन से आ रहा है, देख सकते हैं। और उसका भी इनपुट क्या है ना, ये माइनस और प्लस। और वीसीसी इसका 8 नंबर पिन पे है और ग्राउंड इसका 4 नंबर पिन पे है। तो हमें 8 और 4 के अंदर वोल्टेज डिफरेंशियल देखना है कि अगर इसके अंदर वोल्टेज अवेलेबल है तो ठीक है, लेकिन तब भी ऐसा नहीं बोल सकते कि ये सही है कि खराब है। तो हमें ये सारा का सारा पिन हमें चेक करना है। कभी कभी हम चेक करते हैं और बिल्कुल एक्यूरेट मिलने के बाद भी हम इसको बदल देते हैं। तो क्यों बदलते हैं? क्योंकि इसका ये आउटपुट जो है ये सही नहीं होता है तब। तो 2 आउटपुट है, कभी कभी इसका एक साइड का इस्तेमाल करते हैं कंपनी और कभी कभी 2 साइड का ही इस्तेमाल करते हैं। तो कैसे इसको इस्तेमाल होता है, देखिए जो बेस का होता है सबवूफर, उसमें क्या होता है हमारा एक्चुअली में सिर्फ उसमें से ये वाइब्रेशन होता है, लेकिन उसमें से कोई शब्द नहीं होता है। कौन सा शब्द जो वॉइस होता है वो वॉइस नहीं आता है, लेकिन जस्ट इसको हिला देते हैं, इतना ये वाइब्रेट करता है, ठीक है। तो जस्ट क्या होता है ना, उसको इन्वर्ट करके इसमें देते हैं, क्या TDA 2030A में देते हैं इन्वर्ट करके, ठीक है। ओपैम्प से एम्पलीफाई करते हैं, उस सिग्नल को करके देते हैं, तब जाके ये वैसे साउंड करता है। ऐसा नहीं कि इसमें से गाना बजता है, गाना तो बजता है आपका ये छोटा वाला स्पीकर से, ठीक है। तो देख लेते हैं हम उसको चेक करके, उसका 1 नंबर पिन, 8 नंबर पिन, 4 नंबर पिन और सभी पिन देख लेते हैं। तो चलिए देखते हैं इसका पहले वोल्टेज, उसके बाद हम फ्रीक्वेंसी को भी देखेंगे। तो इसका 4 नंबर पिन मैंने बताया था ग्राउंड और 8 नंबर पिन इसका वीसीसी है। तो वीसीसी इसका कितना होना चाहिए, देख लीजिए 37 वोल्ट, वही वीसीसी इसमें है, ठीक है। और लेकिन इतना वोल्टेज इसमें अवेलेबल नहीं है। अगर हम ऑसिलोस्कोप से चेक करेंगे तो ये थोड़ा कम दिखाएंगे, ठीक है। और इसका 2 नंबर पिन और 3 नंबर पिन इसका इनपुट है, तो हम वो भी देख लेते हैं। इनपुट में आ रहे 18.9, इसमें भी 18.9 और इसका बाकी पिन भी देख लेते हैं, 5 और 6। सप्लाई आ रहा है, तो दोनों में से इसका फ्रीक्वेंसी आउटपुट करेगा। ये भी 1 किलोहर्ट्ज का है, ये आईसी भी हमारा 1 किलोहर्ट्ज का है। ये जो है TDA 2030 है, ये भी 1 किलोहर्ट्ज का है, ये भी 1 किलोहर्ट्ज का है, दोनों ही 1 किलोहर्ट्ज का है। तो इसका जो 2 आउटपुट है, एक तो 1 नंबर पिन से यहाँ से आउटपुट कर रहा है और इसका दूसरा आउटपुट जो है 7 नंबर पिन से, मतलब यहाँ से आउटपुट कर रहा है। तो हमें उसमें 1 किलोहर्ट्ज अप्रॉक्स फ्रीक्वेंसी मिलना चाहिए। तो चलिए देखते हैं, लेकिन पहले मैं इसका जो नेगेटिव है यहाँ पे जिसमें क्लिपिंग कर सकता हूँ उसका जरूरी काम कर लेता हूँ, उसके बाद मैं दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे तो बिल्कुल रिक्वायरमेंट वोल्टेज जो है वो ठीक ठाक है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा गर्म हो रहा है, जो कि ये आईसी गर्म नहीं हो रहा है। जितना कुछ हमने किए हैं, सब कुछ करने के बाद भी क्या करेंगे, अभी तक डिसीजन नहीं लिए। लेकिन देखिए नॉर्मल जब अगर रिपेयर करते हैं तो वो आराम से बदल देते टपक से एकदम, यही बदल देंगे यही बदल देंगे, नहीं होगा तो नहीं होगा छोड़ देंगे ऐसे। लेकिन अगर पूरा अच्छे से करेंगे शुरू से लेकर एंड तक, तो उसमें आपका कोई छोड़ने का जगह नहीं बचेंगे, मतलब कुछ भी ऑप्शन आप नहीं छोड़ेंगे तो वो आपके पास होना ही होगा। और एक चीज बता देता हूँ, ये बोर्ड 300 रुपये दाम है इसका, 230 रुपये 30 रुपये से लेके 280 रुपये तक होलसेल होता है इसका कोलकाता में। तो इससे अच्छा दूसरा खरीद के लगा सकते हैं, लेकिन नॉलेज है, ठीक है, इसीलिए। नहीं तो मेरे को ये वीडियो बना के क्या फायदा, ठीक है। जस्ट आप ही लोगों के लिए बना रहा हूँ जो बेसिक लोग हैं, अभी शुरुआत किए हैं काम वाम, तो वो लोग ये करके भी कुछ कमा सकते हैं। लेकिन इसके लिए फोन करके डिस्टर्ब मत कीजिएगा, ठीक है। तो इसको हम बदल देंगे। ये 8 पिन का आईसी है, इसका प्राइस है 10 रुपये और ये भी तकरीबन 12 रुपये में मिल जाते हैं। ये TDA 2030 है, 12 रुपये करके आता है। तो ये गर्म तो नहीं हो रहा है, नॉर्मली है, इतना देर तक अभी चालू है। तो ये हम बदल देते हैं इसको ऑफ करके, इसको ये आईसी को, ये भी ओपम है, ये डुअल ओपम है और ये सिंगल ओपम है। तो चलिए इसको बदलते हैं। तो पहले सोल्डर कर लीजिएगा।
उसके बाद डिसोल्डरिंग वीक मतलब डिसोल्डरिंग जो वायर होता है उसके ज़रिए इसको ऐसे डिसोल्डर करके खोल दीजिएगा। ये टेम्पर्ड है, किसी ने इसमें काम भी किए थे, मतलब शायद उसके बाद चला, कंपनी भी कर सकता है, ऐसा नहीं कि हमेशा उल्टा पुल्टा ही होगा, क्योंकि कस्टमर जान पहचान का है। हो चुका है। तो जस्ट इसको दबाने से ही हो जाएंगे। बदलने से ये सीधा इसको बदलने से ये हो जाएंगे। तो नया आईसी लगाने के बाद सोल्डर करना है इसे। क्लीन अप कर सकते हैं, नहीं करेंगे तभी अच्छा है, क्योंकि पैसा उतना नहीं मिलता है। नहीं, क्लीन जरूर कीजिएगा। ठीक है, तो चलिए इसको चला के देखते हैं एक बार। जस्ट ये स्पीकर तो है कहाँ फिर ये लगाया, और मैं मोबाइल से अभी फिर से गाना चालू कर देता हूँ इसमें, तो अभी पता लग जाएंगे। ठीक है, तो एक बार इसको बंद करता हूँ, और ये तो कॉपीराइट आ सकता है, दूसरा गाना लगाना होगा। और मैं कुछ हेवी बेस वाला कार बेस लगा देता हूँ। कार बेस ये ठीक हो चुका है, क्योंकि अभी ये बज रहा है, देख सकते हैं। बाप रे बाप, खतरनाक साउंड। छाड़ो, देखो इसका कैसे हिल रहा है, देखो। छेड़ दो, खतरनाक बज रहा है, मतलब उसी का ही प्रॉब्लम था। और मैं अभी आउटपुट लगा के देखता हूँ। बहुत खतरनाक है, अच्छा है। ठीक है, ये ठीक हो चुका है बिल्कुल। तो इसको अभी मैं डिलीवर कर दूंगा, देख सकते हैं। बहुत लॉन्ग हो चुका है, लेकिन ये भी और भी लॉन्ग होगा, क्योंकि इसकी आगे कुछ ऐड करेंगे,
देख लीजिए। और एक चीज मैं बता देता हूँ, इसका 1 किलोहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी आप कभी भी चेक नहीं कर सकते, हम लोग कोशिश किए थे नहीं हुआ।